शाहजहांपुर में पुलिस को खुली चुनौती देता एक सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। बाइक सवार दो युवक दिन दहाड़े भरी बाजार में आने के बाद गाली गलौज करने लगे। इस दौरान युवकों ने फायरिंग भी कर दी। फायरिंग होने से बाजार में भगदड़ मच गई। घटना के बाद आरोपी फरार हो गए। बताया जा रहा है कि एक दुकानदार का कुछ लोगों से रुपए के लेन देन को लेकर विवाद हो गया था। उसके बाद बाजार में दहशत फैलाने के लिए हवाई फायरिंग की घटना को अंजाम दिया गया। पुलिस ने आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए टीमें लगा दी हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, दैनिक भास्कर। पाए जाते हैं कि कुंवरगंज के रहने वाले गोविंद वर्मा, जिनकी आर्टिफिशियल ज्वेलरी की दुकान है, 4 लोगों से पैसे के लेन देन के संबंध में विवाद हो गया है। इसी विवाद में दूसरे पक्ष के मटरू ठाकुर, दीपक चंदेल ठाकुर, साहिल और सोहेल ने एक राय होकर फायरिंग कर दी। उक्त मुकदमे में टीमें गठित कर दी गई हैं और लगातार इनकी गिरफ्तारी के लिए दबिश दी जा रही है। तहरीर प्राप्त होते ही मुकदमा पंजीकृत कर आवश्यक विधिक कार्रवाई की जाएगी। कर्नाटक